अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं इस वक्त रोहड़ी जंक्शन रेलवे स्टेशन पर और मेरे लेफ्ट साइड पर खड़ी हुई है 44 डाउन शाह हुसैन एक्सप्रेस, जिसकी लीड पर AG 36008 लगा हुआ है, जो कि आप लोगों को दिख भी रही होगी। तो दोस्तों इस जर्नी का कंप्लीट व्लॉग लाहौर से लेकर कराची तक मैं 2 दिन पहले ही अपलोड कर चुका हूँ। तो उस व्लॉग का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो सीन कुछ ये है कि उस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हम ट्रेन का रोहड़ी डिपार्चर अलग से देखेंगे, क्योंकि रोहड़ी जंक्शन से डिपार्चर के वक्त ट्रेन काफी ट्रैक्स चेंज करती है और 2 कटे हुए पहाड़ों के बीच से गुजरती है। तो इसीलिए पूरे इस डिपार्चर में बहुत कमाल का ट्रैक साउंड आता है। तो अगर आप रेल फैन हैं तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें, आपको बहुत मजा आने वाला है। और अगर नहीं है तो यहीं वीडियो को छोड़ सकते हैं, क्योंकि इस वीडियो में कोई काम की बात नहीं होने वाली और हम रेल फैन इस वीडियो में सिर्फ ठकाठकी सुनने वाले हैं। तो चलें अब ट्रेन को AG 36008 के साथ रोहड़ी जंक्शन से डिपार्चर करवाते हैं। मेरे भाई मैंने खुद लोगों को देखा है। जी मैंने भी देखा।